3 students is the utter and taking the UPSC exam have been shattered and the hopes of the family have been shattered, sir. This is a matter of guideline government ke dwara nahi hona, suraksha ki vyavastha nahi hona, aur ek ghatna nahi adhyaksh mahoday, ek minute, ek ghatna, ek baar ghatna nahi ghati hai, baar baar ye charcha aapke madhyam se uthta hai, aap isko sandak jo ghatna hui hai, dardnak ghatna hai. UPSC ke student jo taiyari kar rahe the, aakhirkar planning और एनओसी देने की जिम्मेदारी तो सभी अधिकारियों की है. अध्यक्ष महोदय जिम्मेदार कौन है, उनके खिलाफ कार्रवाई क्या हो रही है? बहुत धन्यवाद अध्यक्ष जी कि आपने मुझे इतना महत्वपूर्ण विषय सभा पटल पे रखने के लिए अनुमति दी है. एक बहुत ही हृदय विदारक घटना घटी है ओल्ड राजेंद्र नगर में, जहाँ पर नाले का पानी वो पूरा का पूरा बेसमेंट में, कोचिंग सेंटर के बेसमेंट में भर गया और पूरा का पूरा बेसमेंट जलमग्न होने के कारण 3 छात्रों ने अपनी जान गंवा दी. ये बच्चे तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और केरल से आए थे. अध्यक्ष जी, ये दिल्ली में आईएएस एग्जामिनेशन की तैयारी करने के लिए आए थे, अपना भविष्य उज्जवल करने के लिए आए थे. लेकिन बहुत दुख से मुझे कहना पड़ता है कि दिल्ली सरकार की लापरवाही, यहाँ तक कि आपराधिक लापरवाही के कारण इन बच्चों ने अपनी जान गंवा दी. अध्यक्ष जी, द कॉज ऑफ डेथ ऑफ दीज 3 स्टूडेंट्स इज द अटर एंड एब्सोल्यूट एपथी ऑफ द आम आदमी पार्टी रूलिंग डिस्पेंसेशन इन दिल्ली, द क्रिमिनल नेग्लिजेंस ऑफ द रूलिंग डिस्पेंसेशन ऑफ द आम आदमी पार्टी इन दिल्ली हैज कॉज द डेथ ऑफ दीज 3 स्टूडेंट्स. एक दशक से आम आदमी पार्टी दिल्ली में सत्ता भोग रही है, लेकिन दिल्ली वासियों के लिए कोई काम नहीं कर रही. अध्यक्ष जी, पिछले 2 सालों से नगर निगम यानी MCD भी दिल्ली सरकार के नियंत्रण में है, दिल्ली जल बोर्ड दिल्ली सरकार के नियंत्रण में है, ड्रेनेज की सफाई दिल्ली जल बोर्ड के दिल्ली सरकार के नियंत्रण में है, लेकिन इन्होंने ना अपग्रेडेशन करी है ना डिसिल्टिंग करी है नालों की. एक बहुत इंपॉर्टेंट बात इसमें कहना चाहूँगी, ओल्ड राजेंद्र नगर में जो हुआ 24 जुलाई, 2 दिन से लगातार वहाँ के स्थानीय विधायक, वहाँ के स्थानीय पार्षद, वहाँ के अधिकारियों को लगातार स्थानीय निवासी इसकी शिकायत कर रहे थे. विधायक जी व्यंग तो कर रहे थे, लेकिन उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया. मेरा आपसे निवेदन है कि गृह मंत्रालय से अनुरोध करती हूँ कि एक जांच समिति बनाई जाए, जहाँ पर ये जो दिल्ली सरकार जो केवल प्रचार प्रसार और भ्रष्टाचार में लिप्त है, इसमें इंक्वायरी बिठाई जाए. दिल्ली की नालों की सफाई क्यों नहीं करी जाए? दिल्ली जल बोर्ड चरमराती हुई व्यवस्था में क्यों है? सर, आई हैव जस्ट विजिटेड द हॉस्पिटल. I've just visited the hospital and met with the uncle of the boy from Kerala who unfortunately lost his life on the weekend, sir. It's a shocking situation, and I have to say that when you have a brilliant student, all the dreams of serving the nation through taking the UPSC exam have been shattered and the hopes of the family have been shattered, sir. This is a matter which obviously calls for compensation, but no compensation can be enough for the tragic loss of life of a young man cut short in his prime, sir. Now, there are a number of serious issues that need to be addressed, as the previous speaker has pointed out. There is, sadly, a level of violations of basic norms when it comes to building codes, fire safety, flood safety, and so on. That is rampant in the city. The corporation also has responsibility on this. So, wait, I have seen in the hands of a journalist a certificate of clearance issued on the 9th of July, sir, by the corporation, allowing these people to do what they're doing, saying they're in compliance. Now, this kind of thing will have to be corrected, sir. At the same time, drains have to be cleaned, they're choked and clogged. Sir, let me just finish. The most important issue, and I say this on behalf of the family also, is to prevent such future tragedies. For this, there has to be a comprehensive inquiry, but there also has to be very specific steps taken to ensure that no other parents coming to our national capital from various parts of the country suffer this kind of loss and tragedy. Sir. इनका केरल का विषय था, इन्होंने उठा दिया. पप्पू यादव जी, सवाल इस देश की बच्ची का है, या केरल या बिहार, कानिया हमारे बिहार की बच्ची थी.
हम अपनी बहन को बता देना चाहते हैं, मिडिल क्लास की एक बच्ची तानिया जिनकी मौत कल हुई है परसों, और मेरा आग्रह इसमें दो है। मैं ना बीजेपी और आम आदमी पार्टी की आलोचना में पूरे देश के बच्ची जो 60% बिहार के एसएससी यूपीएससी करने आते हैं या बाहर कोटा लगातार हमारे कोचिंग अध्यक्ष महोदय लगातार कोचिंग का मानक गाइडलाइन गवर्नमेंट के द्वारा नहीं होना, सुरक्षा की व्यवस्था नहीं होना, और एक घटना नहीं अध्यक्ष महोदय एक मिनट एक घटना एक बार घटना नहीं घटी है। बार बार ये चर्चा आपके माध्यम से उठता है, आप इसको संरक्षित करते हैं, लेकिन इस पर माननीय देख जी ये बहुत ही दर्दनाक घटना है, और इस घटना में जिस तरह से पानी उसमें गया, बच्चे निकलने का प्रयास कर रहे हैं, आपने भी देखा होगा वीडियो। आप तो विषय क्या है बता दो आप। मान्यवर आपने भी देखा होगा वीडियो, आप क्या बोलना चाहते हैं? मैं उसमें अखिलेश जी इससे जुड़ता हूँ, बहुत गंभीर समस्या है और जो घटना हुई है दर्दनाक घटना है। यूपीएससी के स्टूडेंट जो तैयारी कर रहे थे, आखिरकार प्लानिंग और एनओसी देने की जिम्मेदारी तो सभी अधिकारियों की है, अध्यक्ष महोदय जिम्मेदार कौन है, उनके खिलाफ कार्रवाई क्या हो रही है, नंबर एक। दूसरा, ये केवल एक विषय नहीं है इलीगल बिल्डिंग, हम तो यूपी से अध्यक्ष जी देख रहे हैं जहाँ इलीगल बिल्डिंग बनती है वहाँ बुलडोजर चलता है। क्या देखिए सरकार बुलडोजर चलाएगी कि नहीं चलाएगी? विजय कुमार दुबे, धन्यवाद।